और भाई आप सब कैसे हो। हमारे पास गाड़ी है जुपिटर 125। इसमें क्लच से आवाज़ आ जाती है और आवाज़ आ जाती है जैसे एक्सीलेटर लेते ही। कस्टमर की कंप्लेंट ये थी। अब आपको आवाज़ सुनाता हूँ आवाज़ कहाँ से आ रही। हम देख सकते हैं आवाज़ के लिए पूरा क्लच खोल चुके हैं। आवाज़ एकदम सुनने के लिए ध्यान से आपको स्टार्ट करते हैं गाड़ी की आवाज़ सुनाते हैं आवाज़ कैसी आ रही कैसे नहीं आ रही। देख सकते गाड़ी भाई स्टार्ट कर तो आवाज़ देना कैसे देखो। देख सकते आवाज़ ये आवाज़ ऐसा लग रहा है भाई मैग्नेट की साइड से है। मैग्नेट खोलते हैं, मैग्नेट चेक करते हैं, मैग्नेट की आवाज़ है या कहीं और से आवाज़। आपको सब कुछ दिखाते हैं। खोलते हैं सबसे पहले मैग्नेट खोलने के लिए हम क्या खोलना पड़ेगा। हमने डिग्गी विग्गी सब खोल चुके हैं, देख सकते हैं भाई डिग्गी के सब कुछ खोल सके हैं। अब सलेंसर खोलेंगे, सलेंसर उतारते हैं। सलेंसर या सलेंसर प्लेट हटानी पड़ेगी। ये पैनल भी हमें खोलना पड़ेगा। इसके खोलने के लिए पैनल खोलते हैं, आपको चेक कराते हैं सब कुछ। पैनल और ट्रिम खोलते हैं, आपको दिखाते हैं। जैसे कि हम खोल चुके हैं सब कुछ का। फ़ैन कवर खोलेंगे, सलेंसर प्लेट भी मैंने खोल दिया इसकी जैसे कि। अब फ़ैन कवर खोलेंगे, फ़ैन कवर खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। सकते भाई हम खोल चुके हैं। इसका फ़ैन कवर भी लूज पड़ा है, बिल्कुल ही फ़ैन कवर लूज पड़ा है। अब मैग्नेट इसको टाइट करेंगे। जैसे जैसा नट लूसा नट टाइट कर दिया हमने और गाड़ी स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ आवाज़ बंद हुई कि नहीं हुई। देख सकते हो गाड़ी स्टार्ट कर दी जैसे कि आवाज़ गाड़ी की बंद हो गई। अब क्लच ही पैक करते हैं, क्लच पैक करके आपको क्लियर आवाज़ सुनाते हैं आवाज़ गाड़ी की पूरी शांत हुई कि नहीं हुई वही दिखाते हैं आपको। अब इसका फ़ैन कवर लगाएंगे, फ़ैन कवर लगाते हैं, क्लच पूरा पैक करते हैं, गाड़ी पूरी पैक करके आपको गाड़ी के प्रॉपर आवाज़ सुनाते हैं आवाज़ कैसी है कैसी नहीं गाड़ी की। क्लच ही प्रॉपर ही पैक करके आपको आवाज़ सुनाते हैं पूरी गाड़ी की। तो मैंने अच्छी तरह से पैक कर दिया है, क्लच वाला ये सब पैक कर चुका है मैग्नेट अच्छी तरह से। अब क्लच भी हमने पैक कर दिया, क्लच भी दिखाया था, क्लच भी हमने पैक कर चुके हैं। जैसे भाई क्लच भी हम अच्छी तरह से पैक कर चुके। गाड़ी स्टार्ट करके आपको आवाज़ सुनाता हूँ आवाज़ बंद हुई कि नहीं गाड़ी की। ऐसे गाड़ी की आवाज़ बंद हो चुकी है। अगर भाई वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।